देखिए अस्सलामुअलैकुम गाइस, हम उम्मीद है आप ठीक होंगे गाइस। आज हम आए हैं लाहौर, तो लाहौर में अपनी मम्मी के घर आए हैं और ये देखिए मेरी मम्मी के घर तोते हैं कितने अच्छे हैं। ये पूरा कमरा भरा हुआ गाइस। गाइस एक बाहर भी हैं। ये व्हाइट ब्लू वाला जो आप देख रहे हैं, ये ब्लू फिशरी है। आप पीछे देखो कितना सही रंग वाला तोता है। चलिए आपको और बाकी दिखाते हैं। गाइस वो ग्रे फिशरी है। गाइस ये देखें, ये बड़ा तोता है। गाइस ये देखें, गाइस ये देखें, ये ब्लैक फिशरी है। हाँ गाइस ये देखें। गाइस प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक से सब्सक्राइब किया करें और हमारी हर आने वाली वीडियो को जरूर देखा करें। अंडे देखो। और ये देखें, ये पैरट्स के एग्स हैं देखें। और ये दो यहाँ, ये पैरट्स के एग्स हैं, छोटे छोटे हैं। ये है उस खुराक जो उनसे खाते हैं पैरट्स। और ये देखें इसके अंदर रखे हुए हैं वो क्या है? इनके ऊपर नंबर भी लिखे हुए हैं। ये देखें। ये है ब्लू फिशरी। और ये हाथ ये लेके जा रहे हैं। नहीं निकल रहा हाथ में आ गया। वो क्या है? गाइस ये देखें, ये आज ही हम लेके जा रहे हैं। पकड़ लिया। गाइस ये देखिए, यहाँ पर भी हैं। ये देखें, ये देखें गाइस। ओके गाइस, प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक से सब्सक्राइब करें और हमारी हर आने वाली वीडियो को ज़रूर देखा करें। ओके बाय।